हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को दिखा रहा हूँ पबजी गन A313 मॉडल वाला। चलो अनबॉक्सिंग करके दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं इसके अंदर, ये आपको सेटिंग करके दिखा देता हूँ कैसे सेटिंग किया जाता है। ये आ गया इसका, ऐसे ये सेट हो गया। इसके बाद इधर लेजर लाइट है, स्विच टूच है, क्या दिया हुआ है। और इसका गोली डलता है इधर, देख सकते हैं। और इसके बाद ऐसे खींचता है। इसके बाद चलो, वाह भाई सब देख सकते हैं ऐसा मॉडल है। इसके पीछे की साइड से बात करो तो ऐसा इसका मैगजीन आता है। ऐसा बहुत सारा गोली रहता है, राउंड दो पैकेट दिया हुआ है। इसका प्राइस का बात करो तो बहुत 1200 लिया मेरे से, अमेजन से लिया हो, देख सकते हैं। इसका ऐसे खींचने से ऐसा करके, चलो ठीक है, इस टाइप का को दिखा देता हूँ। हाँ, इसका पोर्टेबल है, फोल्डिंग हो सकता है इसका। ये देख सकते हैं, ऐसे करके रखते हैं, ऐसे करके आता है पैकेट, पैकेट होता है इसमें। हाँ, ऐसे करके आता है, देख सकते हैं। चलो करके दिखा देता हूँ। इसका क्वालिटी का बात करें तो बहुत अच्छा क्वालिटी का है, इस टाइप का आता है, तो देख सकते हैं। ये लेजर लाइट स्विच कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका चाइना बहुत अच्छा क्वालिटी का है, मैगजीन होता है इसका अच्छा मैगजीन रहता है। इसका बॉक्स का बात करो तो इस टाइप का आता है, देख सकते हैं जैसे बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी पबजी गन, बहुत अच्छा क्वालिटी किट की तरह से पबजी गन दिखाया देता है किट। चलो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर सब्सक्राइब